हाँ समी, यार मुझे मेरा लैपटॉप क्या है स्लो चल रहा है यार। तो मुझे मेरा जो पीसी है ना उसको वापस से ठीक कराना था। उसकी हार्ड डिस्क में इशू आ रहा है। तो घर पे ही है? ठीक है, मैं आ जाता हूँ फिर, है ना? आओ, ठीक है। मॉनिटर, ये कीबोर्ड, ये देखो इसका सीपीयू। तो या सीपीयू अभी हमारे पास नहीं है, वो मेरे दोस्त के पास है। तो हम उसके पास लेने जा रहे हैं और वो हमारा सीपीयू सही कर देगा। वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है इन सब चीज़ों में। खुद के पीसी वगैरह भी खुद ही बिल्ड करता है। उसने खुद का गेमिंग पीसी भी बिल्ड किया हुआ है। तो मैं अपने वैसे ये कंप्यूटर गेमिंग के लायक तो नहीं है, लेकिन मेरी कुछ फ़ाइल्स वगैरह इसमें हैं, इम्पोर्टेंट फाइल्स। तो इस वजह से मैं चाह रहा हूँ कि एक हार्ड डिस्क लेके इसको ऑन कर लिया जाए। और भाई बैकग्राउंड में देखे मम्मी ने चीज़ें खा जमा रखी ऊपर। so ignore it and let's go। वैसे मैं गाड़ी की स्कूटी की चाबी ढूंढ रहा था, मुझे मिल नहीं रही है। तो मैंने जब देखा तो यहाँ पर तो नहीं है। तो आई थिंक पापा जी के पास है, तो हमें उनसे नीचे लेना होगा और चलते हैं स्कूटी लेके। क्या? ठीक है क्या भाई? कहाँ ये हमारी स्कूटी? वो कार कितनी गंदी हो रही है यार, इसको धोना पड़ेगा। और ये देखो पापा ने इसकी लाइट चेंज कर दी। ओह नाइस। समी, समी, समी नहीं है क्या? ये तो घर पे ही नहीं है भाई। ये तो फ़ोन ही नहीं उठा रहा। सोच रहा हूँ दादी के घर चल जाऊँ।
गाड़ी लगा दी, फिर वो सामने वाला दरवाज़ा खोलना पड़ेगा मुझे। समी, समी, समी है क्या? तो तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूँ मैं, वो देखो। और ये हमारी गाड़ी खड़ी है। ये देखो भाई, अब आ रहा है। वीडियो ऑन है? हाँ, यप। हे एवरीवन, आई एम सॉरी, मैं उसके बाद वीडियो डालना भूल गया। एक्चुअली वो मेरा फ्रेंड आया ना, तो मैं उससे बात करने में इतना बिजी हो गया ना कि मैं भूल ही गया फिर से कि मुझे दोबारा रिकॉर्डिंग करनी है। क्योंकि मैं सोच रहा था कि एक हार्ड डिस्क खरीद के उसको हम ऑन कर लेंगे, लेकिन अब वो बोल रहा है कि उसके अलावा हमें रैम भी उसमें चेंज करनी पड़ेगी, 8 GB रैम, और उसके अलावा हमें कैबिनेट भी नया लेना पड़ेगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि एक 8 GB कैबिनेट ख़रीद लूँ उसके लिए। और तो यप, मैंने उसको बोल दिया है ख़रीदने के लिए, और जैसे ही वो PC वगैरह आएगा हमारा, तो मैं आपको बताऊँगा ज़रूर कि इसको बिल्डअप कैसे करते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम द स्क्रैच। आई विल शो यू ईच एंड एवरीथिंग हाउ टू बिल्ड ए PC। तो उस वीडियो का भी मैं डाल दूँगा। और अगर आपको जानना है थोड़ा बहुत कंप्यूटर के बारे में, तो आई विल लेट यू नो अबाउट इट। सो अभी एक्चुअली लेट मी शो यू। टाइम देखो भाई, 2:30 बज रहे हैं रात की, और मैं ये आउटरो रात की 2:30 बजे शूट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अभी इस वक्त मेरे मम्मी पापा है नहीं, वो दूसरे कमरे में जा चुके हैं सोने। तो या मैंने सोचा मैं आपको बता दूँ। तो अभी ये वीडियो जो भी है थोड़ा बहुत एडिट क्लिप कर कुरा के मैं इसको डाल दूँगा। अगली बार मैं ध्यान रखूँगा कि अच्छे से इसको शूट करके डालूँ और पूरा कंप्लीट करूँ। और अगर आप चैनल पे नए हैं, सो मेक श्योर यू नो व्हाट टू डू।